एक खूबसूरत लड़की ने रेलवे ट्रैक के किनारे एक छोटा सा आम का पौधा लगाया। वक्त बीता, पौधा बड़ा हुआ और मीठे आमों से लद गया। उसने वो आम बेचे, खुशी मिली, जिंदगी बेहतर हुई। लेकिन अचानक एक तेज रफ्तार ट्रेन आई और उस पेड़ को कुचल दिया। अब वही लड़की टूटे हुए पेड़ के पास खड़ी है, आंखों में आंसू लिए। अगर ये कहानी आपके दिल को छू गई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें